ये एक्चुअली मत डाकिला मु आसिलिनी ऑटोमेटिक माने चिकन पकोड़ा मत आज डाकी आंची बासना रे। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कौन करछंती समस्ते केमती अछंती आउ एबे टाइम हिची 6:20 हिची तो मोर एबे ड्यूटी सरला। टिके टिके वर्षा भी होची, प्रबल गुलुगुली होतला। एक्चुअली 4-5 दिन हेलानी बहुत जोर खरा होतला, माने असह्य गरम। आज टिके भल पागडा देखिची, वर्षा भी टिके टिके होची, भल लागुची। आउ मोर भी खुदुरकुणी ओषा थिला एक्चुअली तो सरी गेला। आउ आज जेतु टिके नॉन वेज डे टा अछि, मु भाबिली ड्यूटी तो सरला भाविली टिके नॉन वेज खाइबी आज। आउ कोउठा खाइबी तो सेटा म थंबनेल देखि आपण माने जानि सरिबेनी आउ कोन कहिबी। सो वीडियो को देखु थांतु लास्ट जाय। आउ चलंतु एबे खाइबा। फ्रेंड्स मुझे जगह आसिकी माने 5 थर कि 10 थर खन खाई सारे तो इतने टेस्ट माने चिकन पकोड़ा मुझे जो तो माने आ गोटे दिन खाए खाए तो मुझे भाविली कि गोटे भिडियोटे करी आप खाइबे। भाईना छणाछुणी व्यस्त अच्छा फ्री जातु भाईना पचार कौन एत कर टेस्टी लगुच। ये आसे आ गोटे खाएनी से आसती कहीं बहुत टेस्टी माने बनाती। रसुन दिया कंचा लंका अदा सोरिष तेल भी पड़ुची, मसला नहीं खड़गपुरी अल्प टे दिया 5 वर्ष ना 30 किलो पकोड़ा जाऊँ। आमर ये चिकेन पकोड़ा खाली भितर रोल रोल चाउमिन बिरियानी चिली चिकेन सब आइटम हो आज्ञा ये इवनिंग रे 5टा रू राति 10टा। आरडी कॉलेज फ्रंट शहीद नगर। तो फाइनली वेट इज ओवर। पार्टी जो लास्ट था से पूरा सर जा चिकेन पकोड़ा जो बास्नाटा यहाँ से पूरा उपभोग करसीगला मोर चिकेन पकोड़ा। यहाँ हूँ मैं लोकेशन आपको कहीदे आरडी कॉलेज फ्रंट रे, पूरा आरडी कॉलेज फ्रंट रे शहीद नगर। थे जब ये आसी खाइबे ना कहे कि सब बेले आसी खाइबी जमती मु माने पस्तौँ थे खाई देती सब बेले आसी खाऊँ जिते भिड़ था ना कहीं मुझे अपेक्षा करे कि केतबेले माने सर भिड़ सर मुझे खाइबी। तो आज टी बेला बेली पलि आसिली, भिड़ भी कम थी भाई सहित कथा हबार सुजोग मिलला। बहुत गपिली चिकेन पकोड़ा खाई कह केमती मु तो सब खाऊँ। फर्स्ट टाइम खाऊनी जे टेस्ट आपको कहबी क्या बहुत थर खाइली मुझे बहुत बढ़िया टेस्ट। 60 टंका हाफ प्लेट 60 टंका ने भाईना दौरान 7टा चिकेन पकोड़ा मुझे गोटे खाई सारे। देखो चिकेन साइज गुटा भी बहुत भल अच्छी, क्वांटिटी बहुत भल अच्छी। से 60 टका भितर आप अलग जगह भी बहुत खाई थे कि जहाँ भी हेल्ले टेस्ट फरक रही थे खातु। तापर मत मो वीडियो को जाकि कमेंट करी माने जनइबे कि केमती टेस्ट होती केमती कौन लगे। खाइबार स्पीड देखिए जानीपे एत टेस्ट होते स्पीडली खाई जाऊँ पूरा गरम अच्छी तथा गोटे गरम गरम चिकेन पकोड़ा खाइबार गोटे अलग एक्सपीरियंस। जो मैंने चिकेन लभर से मैंने ही जानीपे। आज जो मुझे ठिया होती से बनाऊे से जो बास्नाटा आसला ना
कहला बेलू माने खाऊँ तथापि मो पाटे लाल पलि आसी माने वीडियो तो से स्मेलटा माने बास्नाटा जानी पारिबेनी। ये एक्चुअली मत डाकिला मु आसिलिनी ऑटोमेटिक माने चिकन पकोड़ा मत आज डाकी आनी बास्ना रे। चिकन गोटे जदि हाफ प्लेट खाइबे आउ गोटे प्लेट खाइबा पई इच्छा हबो। ऑलमोस्ट पूरा सरी आसलानी मोर सरी गलानी आउ गोटे पीस अच्छी तो ये टाइम है हाथटा भी है आउ 10 मिनट अच्छी दिन सारा ऑफिस काम काम भितर टिके संध्या बेले टिके बुलाबुली खाइबा करिया भी निहाती दरकार जमी मु कर करूँ थकापणटा टिके दूर हम टे बुलाबुली करूँ सांग मान सहित फैमिली सहित टाइम स्पेंड करूँ टिके आउ टिके मन पसंद खाइबा टिके खाँति जो जाऊँगी मुझे खाऊँ चिकेन पकोड़ा एक्चुअली सब बेले खाइनी टिके माने इच्छा है कहीं जेहतु ओषा थी खुदुरकुड़ी तो सरिया इच्छा है गोटे थर खाई बहुत दिन पर जाए खाइबी एत भी खाइबाटा भल नुह सब बेले खाइबी मोटी है पुणी आपण मैंने मत देखिए कमेंट करिए मोटी मोटी बसी खाइबी जानी गले मुझे देवी